लिखाई जो आपकी खुशी छीन ले उसके पीछे रोने का कोई फायदा नहीं है दोस्तों। जो आपकी खुशी छीन ले उसके पीछे रोने का कोई फायदा नहीं है दोस्तों। ये लोग लिखाई हमें अब कहो के कहता है हमें अब कहो कि कहता है मुझे तुम याद आते हो मुझे तुम याद आते हो। किसी का खो के कहता है किसी का हो के कहता है मुझे तुम याद आते हो मुझे तुम याद आते हो। समंदर था तो जोर और शोर से लहरें बहता था। अब करता हो कहता है मुझे तुम याद आते हो मुझे तुम याद आते हो। बयान करते जो हाल दिल तो यानी मुस्कुरा देती वही अब तो कहता है मुझे तुम याद आते हो मुझे तुम याद आते हो। ये लोग लिखाई अगली बुक करने की क्या जरूरत है। अगली ताला बुक करने की क्या जरूरत है। एक बार प्यार से बोल देती अब जरूरत नहीं मुझे हंसने की। ये लोग लिखाई वो जो तुमसे रूबरू करवाता है वो जो तुमसे रूबरू करवाता है। आजकल वो आईना भी हमसे टूटा हुआ दिखाई देता है। ये लोग लिखाई ना करते तुमसे कोई वादा तो आज इंतजार नहीं करना पड़ता। ना करते तुमसे कोई वादा तो आज इंतजार नहीं करना पड़ता। वादा निभाना है तो इंतजार ही करना पड़ेगा। ये लोग लिखाई और बहुत बड़ी खाई। किताबों के पन्ने पलट के सोचते हैं। किताबों के पन्ने पलट के हम सोचते हैं यूं पलट जाए जिंदगी तो क्या बात है। यूं पलट जाए जिंदगी तो क्या बात है। कुछ लोग मतलब के लिए ढूंढते हैं मुझे। कुछ लोग सिर्फ मतलब के लिए ढूंढते हैं मुझे। बिन मतलब कोई आए तो क्या बात है। बिन मतलब कोई आए तो क्या बात है। कत्ल करके तो सब ले जाएंगे दिल मेरा। कत्ल करके तो सब ले जाएंगे दिल मेरा। कोई बातों से ले जाए तो क्या बात है। कोई बातों से ले जाए तो क्या बात है। जिंदा रहने तक तो खुशी देंगे सबको। जिंदा रहने तक खुशी देंगे सबको। किसी को हमारी मौत में खुशी मिल जाए तो क्या बात है। किसी को हमारी मौत में खुशी मिल जाए तो क्या बात है। कैसी लगी दोस्तों आपको ये शायरी। जरूर कमेंट बताना। ये लोग लिखाई किस्मत पर एतवार किसको है। किस्मत पर एतवार किसको है। मिल जाए खुशी तो इंकार किसको है। ये लोग लिखाई तुझे चिट्ठियां नहीं करवटों की नकल भेजेंगे। तुझे चिट्ठियां नहीं करवटों की नकल भेजेंगे। अब चादर के नीचे कार्बन लगाने लगे हैं हम। एक ख्वाहिश है मेरी पूरी हो इबादत के बगैर आकर लिपटे मुझसे मेरी इजाजत के बगैर। ये लोग लिखाई अब कुछ भी नहीं रहा हमारे पास। हाँ एक बस तन्हाई रह गई है हमारे पास। वाकई रही रहत की मिट्टी वो भी है हमारे पास। जिसे बादशाह के पास सलामत है और उसमें हम भी हैं और फकीर भी है। ये लोग लिखाई दिल के सागर में लहरें उठाया ना करो। दिल के सागर में लहरें उठाया ना करो। गौर से सुनना इसको बाजो। हाँ बनकर नहीं चुराया ना करो। बहुत चोट लगती है मेरे दिल बहुत चोट लगती है मेरे दिल को। तुम ख्वाबों में आकर यूं तड़पाया ना करो। ख्वाबों में आकर यूं तड़पाया ना करो। ये लोग लिखाई टूटे हुए सपने से खुली आज सुबह फिर आँख। टूटे हुए सपनों से खुली आज सुबह फिर आँख। सपना आज फिर चुभेगा दिन भर क्योंकि मदी नहीं है मेरी आँखें। ये लोग लिखाई उसने आखिरी मुलाकात करके मेरी जिंदगी की रात कर दी। उसने आखिरी मुलाकात करके मेरी जिंदगी की रात कर दी। अभी ठीक से उसको जाना भी नहीं था कि उसने जीने की बात कर दी। जिसे नाज था गुर्बत मेरी जिसे नाज था गुर्बत पर मेरी उसने शान पैसों की दिखाकर जाहिर मेरी औकात कर दी। उसने शान पैसों की दिखाकर जाहिर मेरी औकात कर दी। जिसके लिए मैं सिर्फ हम करते थे। आज उसने शर्मिंदा मुझे पूछ कर मेरी जात कर दी। शर्मिंदा उसने पूछ कर मेरी जात कर दी। जिसकी